जी5 पर सुभाष घाई की आने वाली फिल्म 36 फार्म हाउस, जिसकी आज ऑफिशियल टीजर रिलीज हो चुकी है। अब बात करते हैं KGF चैप्टर 2 की, जिसकी आज नई पोस्टर रिलीज हुई है और 14 अप्रैल 2022 को थिएटर में रिलीज होने वाली है फिल्म। अब बात करते हैं तापसी पन्नू एवं ताहिर राज बच्चन की आने वाली फिल्म लूप लपेटा के बारे में, जो कि 4 फरवरी को नेटफ्लिक्स पे रिलीज होने वाली है। नेट प्ले पे आने वाली शो हिकअप्स एंड हुकअप्स, जो कि अब अमेजन प्राइम पे रिलीज होने वाली है। इसका ऑफिशियल ट्रेलर भी रिलीज हो चुकी है।